So in the class the day before, we were discussing about the chemical reactions of carbon. We actually talked about the general chemical reactions like combustion, like oxidation, like addition reaction, that is also known as hydrogenation, in which unsaturated hydrocarbons are converted to saturated hydrocarbons, and then substitution reaction, where hydrogen atoms of methane were substituted by chlorine. So actually, these were the reactions which are general reactions of carbon. Today we will specifically talk about the ethanol's reactions, the chemical reactions of ethanol. Ethanol as a substance, what is its significance, what are the physical and chemical properties of ethanol, we will talk about it. What are their uses according to their properties. So let us see, there are actually only two reactions. If we talk about chemical reaction of ethanol, there are only two chemical reactions. I will show you in the book also later on, but let us start talking about generally. First of all, we should know what is ethanol. Ethanol, or we also call it ethyl alcohol. This ethanol or ethyl alcohol is hydroxy derivative of ethane. If you get a question that what is ethanol, you will say that it is hydroxy derivative of ethane. Let us see what does this mean. Ethane, what is ethane? Let us go to the structural formula in expanded form. This is CH3, single bond CH3. If we substitute this hydrogen with hydroxy group, so it becomes hydroxy derivative of ethane, right? So this is CH3, CH2OH, or C2H5OH, known as ethanol. Ethanol or ethyl alcohol, we form its structural formula something like this: CH3CH2OH or C2H5OH. Ethanol, ethyl alcohol, simple. So this ethanol is a liquid with sweet smell. This is having a boiling point approximately 78 degrees Celsius. So it is slightly volatile liquid. All the liquids generally we say that which have lesser boiling points, specifically lesser than water, we call them volatile liquids. So this is a volatile liquid. It has antiseptic properties. It can be applied on a wound. If we are injured, हमको कोई चोट वोट लग जाती है तो उसके ऊपर स्प्रिट की तरह से इसको यूज़ किया जा सकता है. दिस हैज एंटीसेप्टिक नेचर. दिस इज़ अ ग्रेट सॉल्वेंट. इसमें बहुत सारी चीज़ें डिजॉल्व हो जाती हैं. तो हम इसमें आयोडीन को डिजॉल्व करके टिंचर ऑफ आयोडीन बनाते हैं, जिसका अपना एंटीसेप्टिक नेचर है. उसके अलावा इसको कफ सिरप में यूज़ किया जाता है एज अ सॉल्वेंट. इसको वेरियस टाइप्स ऑफ टॉनिक्स में यूज़ किया जाता है, मतलब मेडिसिनल यूज़ भी है इसका. थोड़ी क्वांटिटी में इसको यूज़ कर दिया जाता है उसके साथ में. अपार्ट फ्रॉम दैट, दिस इज गुड फ्यूल ऑल्सो. तो इथेनॉल जो है उसको पेट्रोल के साथ में, कुछ कंट्री में पेट्रोल के साथ में मिक्स किया जाता है, है ना. ये अच्छा कार्बन, मतलब ये क्लीन फ्यूल है रिलेटिवली. केवल कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर बनता है. आप कंबशन याद करो, हमने कंबशन की रिएक्शन करी थी, उस समय कार्बन और मीथेन के साथ में इथेनॉल की भी बात की थी. सो इथेनॉल का केमिकल रिएक्शन क्या था? इथेनॉल विद ऑक्सीजन गिव्स CO2 एंड H2O, अपार्ट फ्रॉम एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट. सो दिस इज अ गुड फ्यूल ऑल्सो. सो दीज आर द प्रॉपर्टीज बेसिकली विच इट हैज. ये पेंट इंडस्ट्री में भी सॉल्वेंट की तरह से यूज होता है. दिस इज एन एक्सेलेंट सॉल्वेंट. कलरलेस है, स्वीट स्मेलिंग लिक्विड है. इसके यूजेज में हम जैसे बता ही रहे हैं कि आपको कफ सिरप में भी यूज हो रहा है, है ना. मेडिसिनल यूज़ है, एंटीसेप्टिक यूज़ है. उसके अलावा ये बेवरेजेस में लिकर की तरह से यूज़ होता है. ये कंजम्पशन के लिए, ड्रिंकिंग के लिए काम में आता है. हालांकि ये अच्छी बात नहीं है इसको कंज्यूम करना, क्योंकि ये हमारे बॉडी के लिए बड़ा नुकसान करता है ना. हैबिट फॉर्मेशन होती है इससे, लिवर के लिए अच्छा नहीं है
है ना, तो ये हमारे कंजम्पशन के हिसाब से ये अच्छा नहीं है, लेकिन स्टिल इस ये सोशली एक्सेप्टेबल हो गया आजकल, तो बहुत लोग इसको ट्रेन करने के लिए काम में भी लेते हैं। तो ये इनकी जनरल प्रॉपर्टीज़ है, हाँ, जिनके बारे में हम बात कर रहे थे, फिजिकल प्रॉपर्टीज। जब हम बात करते हैं कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ की, तो देयर आर ओनली टू केमिकल प्रॉपर्टीज विद इथेनॉल। नंबर वन, दैट इज नोन एज रिएक्शन विद सोडियम। सोडियम इज अ मेटल, तो मेटल के साथ में एक रिएक्शन हो रही है। सोडियम इज अ हाईली रिएक्टिव मेटल। वाटर के साथ में जैसे सोडियम रिएक्शन करता है, हाइड्रोजन हटा देता है और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, कुछ कुछ उसी तरह की रिएक्शन है। देखें कि C2H5OH, इसमें हमको कोई हीट देने की ज़रूरत नहीं है, कोई कैटलिस्ट नहीं चाहिए हमको, ये नॉर्मली हो जाएगी। सोडियम इतना रिएक्टिव है कि इसके हाइड्रोजन को हटा देगा और ख़ुद उसकी जगह पे बैठ जाएगा, तो वी विल गेट C2H5ONa, वी कॉल इट सोडियम इथॉक्साइड। इसका नाम ज़रूर याद रखें, एग्जाम में पूछा जाता है, सोडियम इथॉक्साइड, साथ में बना हाइड्रोजन गैस, राइट। सो सिंपल रिएक्शन है, इसमें हमने हाइड्रोजन रिमूव करवा दिया सोडियम के साथ में रिएक्शन करके, तो कोई खास बात नहीं है इसमें। बीच में कोई आपको टेम्परेचर वगैरह का भी कुछ ध्यान नहीं रखना, कोई कैटलिस्ट नहीं है, कोई डिहाइड्रेटिंग एजेंट नहीं है, कुछ नहीं हो रहा है, सिंपल है। दूसरा रिएक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, वी कॉल इट, क्या बोलते हैं उसको, डिहाइड्रेशन। बेसिकली व्हाट यू आर डूइंग इज कि आप इथेनॉल से इथीन बना रहे हो, या अल्कोहल से एक अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बना रहे हो। तो रिएक्शन पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या रिएक्शन है, फिर उसको थोड़ा सा समझ लेंगे कि उसमें क्या हो रहा है। तो C2H5OH यानी इथेनॉल, इसको हम हीट कर रहे हैं, वी आर हीटिंग इट एट कंट्रोल्ड टेम्परेचर, 443 केल्विन पे हीट कर रहे हैं, हाँ, इन प्रेजेंस ऑफ कंसंट्रेटेड H2SO4। कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इज प्लेइंग अ रोल ऑफ डिहाइड्रेटिंग एजेंट। डिहाइड्रेटिंग एजेंट का मतलब जो डिहाइड्रेशन करे, और डिहाइड्रेशन का डिहाइड्रेशन का मतलब आपको पता होगा रिमूवल ऑफ वाटर करे। सो इन प्रेजेंस ऑफ कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड वन वाटर मॉलिक्यूल इज रिमूव्ड, रिलीज्ड फ्रॉम इट। जो बच गया दैट इज C2H4 और दो कार्बन वाला एल्कीन यानी इथीन, ठीक है। इथेनॉल से हमने बना दिया इथीन, कैसे ये रिएक्शन हुई इसके लिए थोड़ा सा एक्सपेंडेड फॉर्म देखें हम इथेनॉल का, CH3CH2OH ऐसा लिखते हैं हम इथेनॉल का, ठीक है। अब समझो, मैं अगर यहाँ से ये हाइड्रोजन हटा के इसकी जगह पर ये OH लगा दूँ, हाइड्रोक्सी ग्रुप को उठा के यहाँ लगा दूँ, तो भी यही बात है, ये तब भी CH3CH2OH ही रहेगा। तो जब हम डिहाइड्रेटिंग एजेंट यानी कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में हम इसे हीट करते हैं, तो क्या होता है कि यहाँ से ये जो एक HOH यानी वाटर है ये निकल जाता है। जब वाटर निकल जाएगा तो जो बीच वाला सिंगल बॉन्ड है वो डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, तभी इन दोनों कार्बन की टेट्रावेलेंसी फुलफिल होगी, सेटिस्फाइड होगी। तो यहाँ बन जाएगा इथीन और ये बन जाएगा वाटर। HOH का मतलब क्या हुआ, H2O, हाँ। तो इस तरह से इन प्रेजेंस ऑफ अ डिहाइड्रेटिंग एजेंट कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड आपने वाटर मॉलिक्यूल को रिमूव कर दिया इथेनॉल से। दीज आर ओनली टू रिएक्शंस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखें। सल्फ्यूरिक एसिड, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का रोल पूछेंगे तो हम बोलेंगे कि कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इज यूज्ड एज डिहाइड्रेटिंग एजेंट। हाँ, कुछ पुरानी बुक्स हैं उसमें एसिड कैटलिस्ट भी लिखा हुआ है, तो एसिड कैटलिस्ट डिहाइड्रेटिंग एजेंट दोनों बातें हम लिख सकते हैं कि इट इज एन एसिड कैटलिस्ट विच इज यूज एज अ डिहाइड्रेटिंग एजेंट इन द रिएक्शन। जहां पे भी यूज होगा वहां पे वाटर मॉलिक्यूल निकलता हुआ आपको दिखेगा। हम अपनी बुक में देखते हैं ये रिएक्शन को,
इथेनॉल की प्रॉपर्टीज पे थोड़ा सा नजर डालें। क्या है, इथेनॉल इज अ लिक्विड एट रूम टेम्परेचर, मेल्टिंग बॉइलिंग हम वहाँ पे एक टेबल 4.1 में देख लेंगे। मैं बोल रहा हूँ आपको 74-78 डिग्री सेल्सियस पे वो बॉइल होता है। इथेनॉल इज कॉमनली कॉल्ड एल्कोहल एंड इज द एक्टिव इंग्रेडिएंट ऑफ ऑल एल्कोहलिक ड्रिंक्स। इन एडिशन बिकॉज इट इज अ गुड सॉल्वेंट, इट इज ऑल्सो यूज इन मेडिसिन सच एज टिंचर ऑफ आयोडीन, टिंचर ऑफ आयोडीन, कफ सिरप एंड मेनी टॉनिक्स। Ethanol is also soluble in water in all proportions. Consumption of small quantities of dilute ethanol causes drunkenness. Even though this practice is condemned, it is a socially widespread practice. However, intake of even a small quantity of pure ethanol, that is absolute alcohol, can be lethal. Na? Pure alcohol को हम absolute alcohol कहते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। हाँ, absolute alcohol. और उसकी स्मॉल क्वांटिटी कंज्यूम करना भी हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, लीथल हो सकता है, मतलब हमारी जान को खतरा हो सकता है। ऑल्सो लॉन्ग टर्म कंजम्पशन ऑफ एल्कोहल लीड्स टू मेनी हेल्थ प्रॉब्लम्स। ये जैसे हम कह रहे थे लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाता है। हमारी केमिकल रिएक्शन देखो, रिएक्शन विद सोडियम, ये हमने देखा था सोडियम इथॉक्साइड नाम यहाँ पे याद रखेंगे, दिस इज द हाईलाइटिंग पॉइंट। दूसरा, एल्कोहल रिएक्ट्स विद सोडियम लीडिंग टू इवोल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन। With ethanol, the other product is sodium ethoxide. Reaction to give unsaturated hydrocarbon. Ethanol से unsaturated hydrocarbon, hot concentrated H2SO4. 443 Kelvin पर हमने heat किया, heating ethanol at 443 Kelvin with excess concentrated sulfuric acid results in dehydration of ethanol. तो डिहाइड्रेशन मतलब वाटर रिमूवल हमने देखा था कैसे होता है। तो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड कैन बी रिगार्डेड एज डिहाइड्रेटिंग एजेंट। हाँ, इसे हम कहते हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट विच रिमूव्स वाटर फ्रॉम इथेनॉल। ये बातें एब्सोल्युटली सिंपल। ये जो कलर्ड पोर्शन है वैसे नहीं आएगा आपको एग्जाम में, ऐसा बुक में आपके जो इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है। फिर भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि अल्कोहल जो है वो हमको अफेक्ट करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड है ये सोसाइटी में, तो लोग बाग इसे ड्रिंक करते हैं। अल्कोहल को ड्रिंक करना, हैबिट फॉर्मेशन हो जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इसके ऊपर डिपेंडेंसी हो जाती है। और दूसरा, ये हमारे जब ये हमारी बॉडी में लगातार जो लोग कंज्यूम करते रहते हैं वो कई तरह की लिवर से रिलेटेड और दूसरे ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। पेंट इंडस्ट्री में एज अ सॉल्वेंट हम इथेनॉल को यूज़ करते हैं। तो इंडस्ट्रियल या कमर्शियल प्रोडक्शन के लिए जो इथेनॉल बनाया जाता है, कई बार ऐसा होता है कि लोग उसे ड्रिंक करने के लिए काम में लेने की कोशिश करते हैं, तो उसका मिसयूज़ रोकने के लिए उसमें मीथेनॉल एक दूसरा अल्कोहल CH3OH डालते हैं, विच इज़ टॉक्सिक। हाँ, मीथेनॉल जो है वो टॉक्सिक है। मीथेनॉल कंज्यूम करने से वो हमारे लिवर में जाकर के मेटाबोलाइज हो जाता है और मीथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। मीथेनॉल एक एल्डिहाइड है जो टॉक्सिक है, हमारी ये ब्लाइंडनेस भी कॉज करता है और इससे डेथ भी हो जाती है। तो मिथाइलेटेड इथेनॉल में जब मीथेनॉल मिलाया जाता है तो उसको डीनेचर्ड अल्कोहल या मिथाइलेटेड अल्कोहल कहते हैं, ये बात भी ध्यान रखें। हाँ, कोई गलती से पी ना ले, उसके लिए कई बार उसमें कुछ डाई डाल दी जाती है जिससे उसका कलर चेंज हो जाए। ये सब बातें हालांकि इस बार पूछी नहीं जाएगी, फिर भी हमको पता होना चाहिए। अल्कोहल कुछ कंट्रीज में एज अ फ्यूल भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये क्लीन फ्यूल है विच गिव्स राइज टू ओनली कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर ऑन बर्निंग इन सफिशियंट एयर। ठीक है, तो ये दो रिएक्शंस आप अच्छी तरह से याद कर लो। और इथेनॉल की प्रॉपर्टीज एंड यूजेज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। थैंक यू।